Hi guys, welcome back to my channel. So today I'm back with another haul video and it is the most awaited for me actually because this is also my first time ordering from here. It is a Meesho haul. So all the products that I'll be showing here, this is like my first purchase of some Meesho, my first experience from Meesho. And yeah, let's get started with the video. So this was the first purchase from Meesho. Meesho mein you get a 100 rupees discount when you place your first order. So this was the first thing that I had ordered and I got a 100 rupees discount on this. And this is a lovely dress. It is a dark purple colored dress. It's long dress, as you can see here. It's very long and it also has a lining inside it. Lining you can see yahan pe khatam hoti hai and yahan se leke yahan tak it doesn't have lining, but the dress is very pretty and it has a v-neck and the dress material is georgette. Jo andar ka lining hai, it is also not like cotton, nahi hai, kuch aur hai, but the dress is very nice. Look wise it is very good. The only bad thing about this dress is iske paas like isme belt bhi diya hua hai, belt ki loops bhi hai and yahan pe bas problem yahi aayegi ki belt ka length chota hai. Aisa nahi hai ki bandhta nahi hai, बन तो जाता है पर नॉर्मली हम ड्रेस में बांधते हैं कुछ, तो वो बनाने के लिए अच्छा खासा स्पेस होता है, अच्छा खासा लाइक लेंथ होता है, वो नहीं है. एंड फिनिशिंग वाइज आई वुड से कि बेल्ट इतना फिनिश नहीं है. अपार्ट फ्रॉम दैट द ड्रेस इज क्वाइट प्रिटी, वेरी प्रिटी एंड इसकी स्लीव्स आर लाइक दिस एज यू कैन सी. सो ओवरऑल दिस इज अ वेरी नाइस परचेज दैट आई हैड एट दिस प्राइस. आई वॉज लाइक वेरी हैप्पी विद दिस प्रोडक्ट. So that was all about this product. This is the next item that I have. It is a one shoulder black top. As you can see, it's a crop top and it has a long sleeve on the other side. One side is like this nothing and this is this long sleeve on the other side. And if you for this one I went for L size. Normally I purchase M size, but iske liye maine L liya kyunki mujhe laga ki normally is type ke products bahut patle hote hain, so maine इसलिए वो सोच के थोड़ा बड़ा साइज लिया. बट टू माई सरप्राइज यहाँ अच्छा प्रोडक्ट आया है. द क्वालिटी इज़ क्वाइट गुड. थिक है मटेरियल, पतला सा नहीं है. जब ये आया तो वो हल्का सा लूज था मुझे, मतलब अभी भी लूज है, बट आई स्टिल केप्ट इट क्योंकि मुझे लगा कि इट्स अ कॉटन, द मटेरियल इज कॉटन, तो कॉटन और इतना अच्छा क्वालिटी थोड़ा सा श्रिंक होने के चांसेस होंगे. बट इसको मैंने वॉश किया, वॉश करने के बाद भी इसका साइज चेंज नहीं हुआ, इट्स स्टिल द सेम. So if you are going to purchase this, please go with your normal size. Don't buy a bigger size like me. So that was it about this top. Now this this is actually a very beautiful top that I have. If you see is type ki jo tops hote hain in many of the good brands, premium brands, you would have seen this pattern. Ruffled like bada sa sa sleeves hai full length and this is how it looks from front. Iska वी नेक राउंड नेक टाइप का है, एक्चुअली वी बन जाता है ऐसा है. एंड यू कैन वेयर इट बोथ वेज, लाइक अगर आप चाहो तो आप इसको ऐसे फुल लेंथ में भी पहन सकते हो. इट्स अ क्रॉप टॉप, तो आपको नॉर्मली क्रॉप का जैसा वेज तक लेंथ आता है वैसे ही आएगा. एंड इफ यू वॉन्ट टू वेयर इट लाइक दिस, इसको थोड़ा आप पीछे से ऐसे खींच सकते हो, सो इट लुक्स लाइक दिस. सो ऐसा भी आप पहन सकते हो. द मटीरियल इज कॉटन ब्लेंड, थोड़ा स्ट्रेचेबल भी है. इट्स क्वाइट नाइस, क्वाइट क्लासी, वेरी ब्यूटिफुल टॉप. एंड रेड कलर में है, इसमें बहुत सारे कलर्स अवेलेबल भी थे, तो इफ़ यू वॉन्ट टू गो फॉर सम अदर कलर यू कैन गो विथ इट. यहाँ पे आपको ये स्ट्रिंग्स नहीं, ये दिख नहीं रहे होंगे, तो ये यहाँ पे इसके स्ट्रिंग्स भी है, तो यू कैन जस्ट टाई इट अप यहाँ से जो भी लेंथ आपको चाहिए वो फिक्स करने के लिए. सो दैट वॉज इट अबाउट दिस टॉप. नेक्स्ट टॉप दैट आई हैव इज ऑल्सो लाइक इन मलून कलर. As you can see, ये pattern काफ़ी popular है, but I didn't have one for this, so I went to buy it. यहाँ पर as you can see black color के stripes बने हुए हैं and it is not paint. ये भी actually fabric है and the material for this is cotton blend. थोड़ा सा stretchable है and for this यहाँ से अगर आपको दिख रहा होगा यहाँ पर cross neck pattern बना हुआ है, so this is quite nice. जो इसके sleeves हैं मुझे यहाँ elbow के just थोड़े ऊपर तक आते हैं, so it's quite good. Length is, this is not a crop top, medium length में ये आता है, मतलब normally waist तक अच्छे से पहुँच जाता है. And yeah, one thing for this product is
इसमें जो साइज इसके जो मेजरमेंट्स दिए हुए थे उसके अकॉर्डिंग मुझे एस आ रहा था, बट आई स्टिल डिड नॉट बिलीव इट. मैं अपना एम साइज जो रेगुलर लेती हूँ मैंने वही परचेज किया एंड एम मेरे लिए प्रॉपर था. सो इफ यू सी हियर, मेरे को जैसा फिटिंग आता है एम में मुझे ऐसी फिटिंग आ रही थी. सो इसके लिए जस्ट बी कॉशियस अबाउट द साइज कि आप प्रॉपर साइज ऑर्डर करो. नेक्स्ट आइटम इज दिस ब्लैक क्रॉप टॉप एंड इसकी जो स्लीव्स एंड इसका जो नेक आपको दिख रहा होगा यहाँ पे इट्स ऑल नेटेड. बाकी का जो मटेरियल है इट्स विस्कोस. यहाँ पे पेन टाइप का कुछ बना हुआ है. इसको भी मैंने वॉश किया हुआ है एंड आई थॉट कि ये भी थोड़ा श्रिंक होगा, बट ये भी ऐसा कुछ श्रिंक वगैरह नहीं हुआ. द ओनली बैड थिंग अबाउट दिस टॉप इज इसका जो नेट है ये थोड़ा हार्ड है. इट्स नॉट दैट सॉफ्ट वाला जो नेट होता है वो नहीं है. दैट्स द ओनली आई थिंक डिसएडवांटेज ऑफ दिस वन या कॉन्स फॉर दिस वन. एंड बाकी सब दिस टॉप इज एक्चुअली वेरी प्रिटी. इफ यू आर फॉलोइंग मी ऑन इंस्टा मैंने इसको एक जॉगर के साथ पेयर किया है एंड इट वॉज लुकिंग क्वाइट गुड. वेरी नाइस प्रोडक्ट. सो दिस इज दैट वॉज ऑल अबाउट दिस टॉप. दिस इज द लास्ट टॉप ऑफ दिस हॉल. दिस इज नॉट द लास्ट प्रोडक्ट, इसके बाद भी कुछ है, वेट फॉर दैट. सो एज यू कैन सी ये एक पोलका डॉट वाला टॉप है. वी नेक टाइप का है, रैप टॉप है. यहाँ पे इफ यू सी यहाँ पे स्टिच किया हुआ है. डोंट थिंक कि ये बटन है कोई. एंड रैप टॉप है इसलिए ये इस टाइप के पैटर्न में है. एंड यहाँ पे देर आर लाइक टू बेल्ट एट द एंड ऑफ इट. दोनों साइड में बेल्ट दिए हुए हैं एंड यू कैन जस्ट टाई इट अप अपने हिसाब से. यू कैन जस्ट टाई इट अप एंड जस्ट लुक एट द स्लीव्स ऑफ इट. इतना फ्लेयर, इतना हकल, इतना क्यूट कहीं नहीं होता. दोनों साइड में दिया हुआ है. इट्स क्वाइट अ प्रिटी टॉप. क्रेप मटीरियल है, काफ़ी कूल है एंड बहुत सॉफ्ट है. सो लाइक इट्स अ वेरी नाइस टॉप फॉर मी. नीचे से इलास्टिक्स भी दिए हुए हैं, मतलब नॉट ऑन द फ्रंट, ऑन द बैक साइड ऑफ इट यहाँ पे इलास्टिक्स दिए हुए हैं. सो फॉर द रेस्ट ऑफ द प्रोडक्ट्स दैट आई शोड उसमें आपको दूसरे कलर्स अवेलेबल होंगे, बट फॉर दिस वन यू गेट ओनली द वाइट कलर. बट फॉर दिस वन मोस्टली मेरे को वाइट पसंद नहीं आता, मैं कभी नहीं लेती, बट आई रियली लाइक दिस कलर विद दिस पैटर्न. रियली अ नाइस पैटर्न फॉर दिस. सो टॉकिंग अबाउट द लास्ट मटीरियल ऑफ द हॉल, आइटम ऑफ द हॉल, दिस इज दिस चेन. एज यू कैन सी इस टाइप का पैटर्न है एंड यहीं से इसको लाइक आपको हुक करके रखना है. इसमें कुछ ऐसा अलग से हुक नहीं होता है, ये वाला हुक ही है. सो ये जो सर्कल है उसके अंदर ये अटैच कर दोगे तो ये ऐसे स्टक हो जाता है. एंड यही इसका चेन का पैटर्न है एंड इट्स क्वाइट लवली, वेरी लवली. नॉर्मली इस टाइप के चेन्स मेरे को पसंद नहीं आते बिकॉज मुझे लगता है कि काफ़ी हैवी होगा, बट दिस इज लाइट वेटेड. ऐसा पता नहीं चलता कि कुछ पहना हुआ है और कहीं से ऐसे चुभ भी नहीं रहा, गड़ भी नहीं रहा, ना बाल इसमें फंस रहे. सो इट्स वेरी नाइस एंड वेरी कम्फर्टेबल एंड यूजफुल तो है ही. सो विथ दिस ऑल द आइटम्स आर डन. सो बिफोर आई एंड माई हॉल वीडियो लेट मी जस्ट टेल यू माई डिलीवरी एक्सपीरियंस. आई से इन मुंबई मीशो का डिलीवरी इज क्वाइट गुड. व्हेनेवर आई ऑर्डर समथिंग हियर विद इन 4 to 5 days मुझे वो डिलीवर हो जाता है. सो आई एम वेरी हैप्पी विद द डिलीवरी सर्विस एंड इसका एक पिकअप सर्विस, मतलब वो भी काफ़ी अच्छा था बिकॉज देर वॉज वन आइटम दैट आई वॉन्ट टू गेट इज एक्सचेंज्ड क्योंकि उसका साइज मुझे बराबर नहीं आया था. सो दैट वॉज ऑल्सो वेरी नाइस. बहुत जल्दी उसका पिकअप वगैरह हो गया, उनसे इंटीमेशन मिल गया कि इट हैज़ बीन पिक्ड अप. एंड दे लाइक एवरी ऑफ द एग्जीक्यूटिव डिलीवरी पर्सन दे यूज जीपे एंड एवरी थिंग. सो ऐसा कभी होता नहीं है. मोस्ट ऑफ द आइटम्स मैं ट्राई करती हूँ कि COD कर दूँ. तो अगर COD करती हूँ तो ऑल ऑफ द डिलीवरी पर्सन ऐसा कभी नहीं हुआ है कि दे आर लाइक नॉट रेडी और नॉट विलिंग टू एक्सेप्ट कार्ड और जीपे. आई हैव नॉट ट्राइड कार्ड्स बट जीपे दे एक्सेप्ट. सो इट्स अ वेरी गुड सर्विस प्रोवाइडेड बाई मीशो. सो दैट वॉज ऑल अबाउट द डिलीवरी एक्सपीरियंस दैट आई हैड ऑन मीशो. एंड टॉकिंग अबाउट हाउ टू यूज मीशो. मीशो के लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है जिसमें आई हैव कवर्ड नॉर्मली परचेसिंग के लिए जो टिप्स लगते हैं वो, हाउ टू यूज़ मीशो, कैसे आप प्रोडक्ट सर्च करते हो एंड कैसे ऑर्डर प्लेस करते हो. ऑल द थिंग्स आर कवर्ड ओवर देयर. सिंस मीशो में कोई प्रोडक्ट आईडी नहीं होता, कोई मतलब प्रोडक्ट लिंक नहीं होता, जितने भी होते हैं प्रोडक्ट आईडीज होते हैं, जितने भी प्रोडक्ट आईडीज है आई विल लीव इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. सो आपको ये फेस करना रहेगा टू गेट दिस आइटम्स. So that's how you will be able to search the items that I have showed on
this haul. So before I end my video, I also have a Facebook page called Fashion as Passion. You can follow it, you can share it, and you can also share this video with your friends if you like it. And please don't forget to subscribe to my channel. That will really help me to grow and create more such videos. I'm very much active on Instagram also. My handle is Sukhya Karan. So you can just check me out over there also. I am very much active on Insta, so I create a lot of reels, a lot of IGTVs. I post all of my hauls over there also. And jitne bhi styling tips hai, my posts are over there. So you can just check it out. So with this, I will end my video. Please don't forget to like, share and subscribe. And I'll be back with another haul video soon, because बहुत सारे orders पर मतलब place किए हुए हैं और धीरे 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 करके मेरे को products मिल रहे हैं. जैसे मुझे कुछ collective amount मिल जाएगा, मैं उसको आपको एक haul में convert करके जल्दी दिखाऊंगी. So I'll be back with another haul video very soon. Till then, stay home, stay safe. Bye.